ये पेशेंट मेरे पास अल्ट्रासाउंड करवाने आई तो एक ही बात पूछे जा रही थी कि आखिर बेबी का जेंडर क्या है। मैंने पहले उन्हें बेबी का हेड दिखाया, फिर उन्हें बेबी का फेस दिखाया, फिर मैंने उनको बेबी का प्लासेंटा दिखाया कि देखिए पोस्टीरियर वॉल पर लगा हुआ है और साथ-साथ लेफ्ट लेटरल वॉल पर भी है। लेकिन पेशेंट को किसी बात से कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो सिर्फ ये जानना चाहती थीं कि उनके बेबी का जेंडर क्या है। शायद पेशेंट के ऊपर उनकी फैमिली की तरफ से काफ़ी प्रेशर था। इस तरीके से प्रेगनेंसी में पेशेंट के ऊपर इतना जेंडर का प्रेशर नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब पेशेंट जेंडर के बारे में इतना ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं, तो वो बाकी बहुत सारी अहम चीज़ों को इग्नोर कर देती हैं। मैंने पेशेंट को थोड़ी देर में थ्री वेसल कॉर्ड के बारे में बताना शुरू किया और उन्हें दिखाया कि ये बेबी की थ्री वेसल कॉर्ड है जिसके ज़रिए बच्चे को न्यूट्रिशन मिल रही होती है। लेकिन पेशेंट इसमें भी इंटरेस्टेड नहीं थी। फिर मैंने पेशेंट का मज़ीद इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए उन्हें बेबी का हार्ट दिखाया और उन्हें ये मालूमात भी प्रोवाइड की कि देखिए किस तरह बेबी के हार्ट के 4 खाने मौजूद होते हैं और हमें अल्ट्रासाउंड पे कितने अच्छे से चारों खाने नज़र आ रहे होते हैं। बेबी की हार्ट बीट भी मैंने पेशेंट को सुनाई और जब थोड़ी देर के बाद मैं अपने अल्ट्रासाउंड प्रोब को बेबी के लेग्स की तरफ लेके गई और उन्हें थाई बोन की मेजरमेंट करके दिखाई, तो वो मुझसे कहने लगी कि यहाँ पे तो आपको बेबी का जेंडर ज़रूर नज़र आ जाना चाहिए और आप मुझे बेबी के जेंडर के बारे में बताइए। जैसे ही लेग्स के दरमियान मैंने प्रोबिंग करना शुरू की तो मुझे एक प्यारा सा टर्टल साइन नज़र आ गया और मैंने पेशेंट को बताया कि आपके इस दफ़ा बेबी बॉय होने वाला है। ये सुनकर पेशेंट अपने जज़्बात पर काबू ना रख सकीं और कहने लगीं कि ये बेबी बॉय उनकी 4 बेटियों के बाद आ रहा है, जिसकी वजह से उनके ऊपर बहुत ज़्यादा फैमिली प्रेशर था। आप सबसे मेरी दरख्वास्त है कि प्रेगनेंसी के दौरान पेशेंट के ऊपर इतना ज़्यादा जेंडर का प्रेशर क्रिएट मत किया करें। इससे माँ की सेहत और बच्चे की सेहत दोनों मुतासिर होने का खतरा होता है। ये दूसरा पेशेंट है, इन्हें भी मैंने बेबी का फेस दिखाया, बेबी की हार्ट बीट के बारे में बताया और बेबी का हेड दिखाया, बेबी के सारे बॉडी पार्ट्स दिखाए, बेबी के अतराफ मौजूद कॉर्ड दिखाई जिसमें कलर फ्लो भी डाल के दिखाया। ये देखें कॉर्ड कितने आराम से एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर झूल रही है। और फिर जब मैंने इस पेशेंट को बेबी के जेंडर के बारे में बताया, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जान के बहुत खुश हुईं, क्योंकि इस दफ़ा उनके पोस्टीरियर प्लासेंटा के साथ हैमबर्गर साइन नज़र आ रहा था और पेशेंट के ऑलरेडी 2 बॉयज़ थे, तो वो बहुत खुश थीं कि इस दफ़ा उनके बेबी गर्ल आने वाली है। आई होप ये दोनों अल्ट्रासाउंड देख के आपने बहुत कुछ सीखा होगा। मज़ीद जानने के लिए कीप वॉचिंग अल्ट्रासाउंड डॉक्टर समरा के साथ।